हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी दोस्त बढ़िया होंगे। और दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसका नाम है जीएसपी टेक और मैं हूं गोविंद। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि सोनी का जो म्यूज़िक सिस्टम है, वन बॉक्स पार्टी स्पीकर सिस्टम, जिसका कि मॉडल नंबर है MHC-V43D, ये आउटडोर में किस तरीके से परफॉर्म करता है। और मैंने जो है इसको आउटडोर में बजाया था इवनिंग के टाइम पे, और जिस समय की रोड पे काफ़ी अच्छी नॉइज़ थी, लेकिन काफ़ी लोगों ने इसे जो है अप्रिशिएट किया। इसकी साउंड जो है काफ़ी अच्छी लगी उन्हें। तो आप भी इसकी जो है साउंड सुनिए और उसके बाद जो है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आपको आवाज़ इसकी कैसी लगी। यदि आप में से कोई व्यूअर इस म्यूज़िक सिस्टम को यूज़ कर रहा है तो ज़रूर से जो है कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि उन्हें इसकी साउंड किस तरीके से लगती है। साथ ही साथ जो इसमें लाइटनिंग का फीचर दिया गया है, जो कि आपको सराउंड में बहुत अच्छी जो है लाइट्स बिखेरता है। और उसके अलावा जो फन फीचर्स दिए गए हैं गेस्चर और मोशन वाले, वो आपको कैसे लगते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। तो आज की इस वीडियो में जो है हम इसमें सिर्फ जो है आउटडोर में इसकी साउंड परफॉर्मेंस चेक करेंगे। तो आप इसकी साउंड परफॉर्मेंस सुनिए और सुनने के बाद जो है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करिएगा, अधिक से अधिक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर लीजिएगा। और आइए सुनते हैं इसकी साउंड परफॉर्मेंस। No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are.